इस नात का नाम तस्बीह है और इस ब्यूटीफुल नात को आयशा अब्दुल बशीत ने अपने यूट्यूब चैनल पर 3 साल पहले अपलोड किया था और इस पर अब तक 46 मिलियन व्यूज आ चुके हैं। यह नात आपको पर्सनली कैसी लगती है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें।